याई गाईज, दिस इस कुनाल और गोबी की बात करें गोबी एक ऐसी सब्जी है जो थू दे यह हमें मिलती है, लेकिन एसेंचली यह एक विंटर वेजेटेबल है और विंटर्स के अंदर जब गोबी आती है उसकी सब्जी बनती है वह एक तरफ लेकिन उसका सूप, येस। कॉलिफलार सूप इस यम्मी सबसे पहले हम लेंगे बटर जस्ट मेल्ट इसके अंदर हम डालेंगे कलाउंजी इसमें डालेंगे हम तेज पत्ता लेट्स किविट अनाइस्टा मेक शूर के बटर ब्राउन ना हो जले ना जस्ट लाइट सौथे इसमें डालेंगे चॉप्ट गालिक चॉप्ट अनियन और इसे लाइटली हम सौटे करेंगे हमने अनियन्स को खलका सा पकाया है इसके अंदर अब हम यह गोभी उसे डालेंगे मैंने इसकी फ्लॉरेट्स का इस्तमाल किया है आप चाहें तो इसकी डंटल भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें मैं डालूँगा थोड़ा सा सॉल्ट इसमें अब जाएगा मैदा मैदा डालकर हल्की आँच पर हमेंसे भूनना है बेसिकली मैदा डालने से हमारे सूप में एक अच्छी बॉड़ी और थिक्रिंग आएगी अब इसके अंदर हम डालेंगे मिल्क आप चाहें तो हाफ मिल्क, हाफ वाटर भी डाल सकते हैं आप चाहें तो इसमें स्टॉक भी डाल सकते हैं ना, लेट्स गेट टो एक विक बॉड़ी एक अच्छा बॉड़ा आगया इसमें इसमें जो गोबी है वो काफी टेंडर हो गई है बिल्कुल मैश हो रही है इस सेच पे हम करेंगे गैस को बंग और इसको हलका सा थंडा कर लेंगे ताके इसे हम एक ब्लेंडर में डाल कर completely puree कर सकें ये sufficiently ठंडा हो गया है बेलीफ को हम बाहर निकाल देंगे रेस्टाल विल बी पूरेट I think ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है बच्चों को भी सबजी आंख खिलाने का Make a very nice tasty soup especially cauliflower You can add broccoli also to this soup Nicely blended Nicely blended Without straining it किसे हम दुबारा से पैन में डालेंगे थोड़ा सा पानी Just to wash off whatever is remaining on the bowl There Now, इसको अब हमें करम करना है उबालना है और इसकी seasoning को हमें perfect करना है यानी salt and pepper डालना है इसमें थोड़ा सा salt Little bit of black pepper थोड़ा सा grated cheese Again this is optional Cheese डालने के बाद Turn off the heat Give it a nice stir और इसे अब हम सर्फ करेंगे Nice hot piping soup इसी को अगर आप थोड़ा सा थिक करके इसके अंदर आप पास्ता डालेंगे So it'll be an excellent sauce for pasta At the same time इसको अगर आप काफी ठीक रखेंगे You can also use this as a tip इसके ओपर मैं डाल रहा हूं chopped shives हमारा cauliflower soup Done!